हेलो गाइस, डे 2 ऑफ माय डेयरी फार्मिंग बिजनेस एंड वर्मी कंपोस्ट बिजनेस स्टार्ट। तो सुबह से मैं दांतला लेके आ जाता हूँ चरी काटने के लिए। फिर यहाँ पर 3 गट्टे चरी काट के ले आता हूँ और उसकी कुट्टी कर लेता हूँ और अपने पशुओं को पटक देता हूँ। उसके बाद में यहाँ पर मैं अपने तरबूज में और चिवड़ियों में पानी निकाल लेता हूँ, जो बहुत दिनों से नहीं निकाला था। और दोस्तों, इसी के साथ मैं वर्मी कंपोस्ट बिजनेस स्टार्ट कर रहा हूँ, जिसके लिए कि मैंने एक ट्रॉली गोबर मंगाया है गौशाला से। तो उसका अपडेट मैं आपको वीडियो में देता रहूँगा और वीडियो में बने रहना। और नेक्स्ट पार्ट के लिए फॉलो सब्सक्राइब याद से कर लेना।